गुड मॉर्निंग बच्चों। गुड मॉर्निंग मैडम। हाँ, आज हम क्या अपने अपने नाम के अक्षर का क्या सीखेंगे? फोनिक शब्द, साउंड ऑफ लेटर। क्या क्या साउंड बनते हैं तुम्हारे नाम से, है ना? ठीक है, ठीक है। चलो अब बारी बारी से मैं पूछ रही हूँ आप लोग को, है ना? अपना अपना नाम। चलो धर्मेंद्र, नहीं, आपका क्या नाम है जी? धर्मेंद्र। हाँ, तो कौन से अक्षर से, कौन सा लेटर शुरू होता है? डी। हाँ, चलो डी में खड़े हो जाओ। चलो आपका नाम भूमिका। किससे शुरू होता है? बी। हाँ, चलो बी से। चलो आपका क्या नाम है जी? रीमा। हाँ, कौन से लेटर से शुरू होता है फर्स्ट? आर। हाँ, चलो आर में खड़े हो जाओ। चलो आपका नाम क्या है? तानवी। किस लेटर से शुरू होता है? टी। टी। टी से। चलो हाँ, चल। और किसी को नहीं बताना है, सिर्फ अपना ही नाम बताना है ना? ठीक है। चलो आपका नाम किससे शुरू होता है? आपका क्या नाम है? तरुणा। हाँ, किससे शुरू होता है? टी। हाँ, चलो टी में खड़े हो जाओ। टी में, है ना? चलो आपका नाम क्या है? ललेश्वर। किससे शुरू होता है? एल। एल से। चलो एल में जाके खड़े हो जाओ आप। ठीक है, एल में हुए। हाँ, चलो आपका नाम किससे? गगन किससे शुरू होता है? जी। हाँ, चलो जी में जाओ। चलो जी में हो गया गगन। हाँ, चलो आपका क्या नाम है? उर्वशी। हाँ, किस से शुरू होता है? यू। यू से। चलो चलो आपका क्या नाम है? लोकेश। किस से शुरू होता है? एल। हाँ, चलो एल में जाइए। आपका क्या नाम है? आदित्य। किस लेटर से शुरू होता है? ए से। चलो ठीक है ना? हाँ, चलो प्रतिभा बच गई है क्या? चलो आपका प्रतिभा। किस से शुरू होता है? पी से। चलो सब अपने अपने लेटर साउंड में खड़े हो गए हैं? जी हाँ, हो गए हैं। ऐसे पकड़ना नहीं है, दूर दूर थोड़ा सा, है ना? चलो अब मैं आके पूछूंगी आप लोगों का, है ना? किस किस साउंड से बनता है लेटर आप लोग का, है ना? चलो प्रतिभा, आपका पी कौन से साउंड से बनता है? पी। हाँ, पा। हाँ, पा से, है ना? चलो भूमिका, आपका बी किस से बनता है? भा। भा से, है ना? चलो धर्मेंद्र, आपका डी किस से बनता है? धा। ध से। और चलो आपका रा। रीमा, रा। र से। हाँ, आर किस से बनता है? रा। र से। चलो एल का साउंड क्या है जी? ला। ला। क्या है एल का साउंड? ला। ला है। चलो टी का साउंड क्या है? ता। ता। क्या है? ता। ता। चलो यू का साउंड क्या है? ऊ। ऊ। हो गया सबसे। और जी का साउंड क्या है जी? गा। ग। इस तरह से हमको अपने अपने नाम के क्या याद करना है? अच्छा हाँ, आदित्य बच गया। आपका ए का साउंड क्या है जी? आदित्य ए। हाँ, इस तरह से अपने अपने नाम का क्या रखना है? साउंड। जो हमारे हिंदी अक्षर में, जो हमारे अंग्रेजी शब्द के अक्षर हैं, वो हमारे हिंदी शब्द से क्या होते हैं? जुड़ जाते हैं। क्या होते हैं? जुड़ जाते। जुड़ते नहीं हैं, बनते हैं। हमारे हिंदी शब्द से बनते हैं, है ना? चलो ठीक है, ताली बजाओ। चलो ठीक है।